अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। नुमान्स लैब में आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। आज मैं आपको बताऊँगा, अक्सर मोस्टली डेल के लैपटॉप में ये इशू आता है, लेकिन और भी बहुत सारे लैपटॉप्स में ये इशू आ सकता है। जब हम लैपटॉप ऑन करते हैं तो उसमें बीप आती है चलने से पहले। ये देखें, ये 5 दफ़ा बीप आई है। लैपटॉप चल गया है लेकिन इसमें बीप आती है। तो आप सब दोस्तों के साथ मैं इसका सलूशन शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले हम अपने लैपटॉप को शट डाउन करते हैं। शट डाउन होने के बाद आपका लैपटॉप जैसे भी इसको आपने जो है वो खोलना है, नीचे से खुलता है या ऊपर से खुलता है। ये मेरा लैपटॉप, ये डेल का कस्टमर का लैपटॉप है। ये ऊपर से इसका पहले कीबोर्ड निकालते हैं। जिस हिसाब से भी आपके लैपटॉप की असेंबली है आप उस हिसाब से खोलेंगे, ठीक है। उसको डिसम्बल करेंगे। डिसम्बल करने के बाद ये देखें, इसके कीबोर्ड को डीअटैच करेंगे। अब कीबोर्ड डीअटैच करने के बाद हम इसको जो है इसका स्क्रू ओपन करेंगे, जो जो इसके स्क्रू हैं। इसकी सारी जो है स्ट्रिप्स जो भी लगी हुई हैं इन्हें एहतियात से खोलेंगे। ये बहुत ही कॉमन इशू है। अक्सर जो है वो लोगों को, दोस्तों को नहीं पता होता, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। हमारा इशू है जी यहाँ पे, ये सीमेंस बैटरी मदरबोर्ड पे होती है। हम इसको निकालते हैं। निकाल के हम ये बैटरी अब रिप्लेस करेंगे। रिप्लेस करने के बाद देखते हैं जी हमारा इशू रिजॉल्व होता है या नहीं होता। ये बैटरी निकाल दी हमने। अब दोबारा से इसका पैनल हम अटैच करेंगे। अटैच करने के बाद दोबारा से इसकी स्ट्रिप्स जो हैं वहाँ पे लगाएंगे। अब कीबोर्ड लगाए बगैर आपको एक दफ़ा चेक करवा देते हैं कि हमारा मसला हल हुआ है कि नहीं। ये देखें, डिस्प्ले आ गया। अब कोई बीप साउंड कुछ भी नहीं है, तो हमारा प्रॉब्लम रिजॉल्व हो चुका है सीमेंस बैटरी चेंज करने से। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। और भी अगर किसी किस्म का इशू, कोई मसला, कुछ आप पूछना चाहें, डिस्कस करना चाहें, तो आप कमेंट्स में जो है वो पूछ सकते हैं। बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि जल्दी जल्दी आप लोगों के लिए मज़ीद वीडियोस और मैं लेके आ सकूं। कमेंट ज़रूर करें, लाइक करें। शुक्रिया।